हेलो स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे ओड टू नाइटिंगेल की समरी। नाइटिंगेल बोलते हैं बुलबुल को। बुलबुल क्या है? बर्ड है जिसके बारे में कहा जाता है कि वो बहुत खूबसूरत गाती है। मतलब उसकी आवाज़ बहुत सुरीली है। जब वो बोलती है तो मतलब ऐसे लगता है जैसे कोई वो सॉन्ग गा रही है। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। जॉन कीट्स रॉट दिस रोमांटिक पोएम। जॉन कीट्स ने इस रोमांटिक पोएम को लिखा है। ही इज़ अ ब्यूटिफुल रोमांटिक। ये एक बहुत अच्छे खूबसूरत रोमांटिक है। ही सीक्स ब्यूटी वेन एवर ही मे फाइंड इट। ये खूबसूरती को मतलब खींच लेते हैं जब ये कहीं भी इनको खूबसूरती मिलती है। तो उनको बुलबुल में खूबसूरती नज़र आई और उन्हें खींच कर अपनी इस ओड के अंदर डाल कर हमारे सामने रख दी। ओके, ताकि हम भी नेचर में से खूबसूरती ढूंढें। फॉर हिम अ थिंग ऑफ ब्यूटी इज़ अ जॉय फॉर एवर। इनके लिए एक ब्यूटी की जो चीज़ होती है ना, मतलब वो फॉर एवर जॉय होता है। नो मैटर हाउ शॉर्ट लिव्ड इट माई बी। मतलब ये मतलब कोई इनके लिए ये नहीं मैटर करता कि वो कितनी छोटे टाइम के लिए थी, कितने लंबे टाइम के लिए थी। मतलब उसका टाइम नहीं इनके लिए मैटर करता, बल्कि वो जो एक पल की खुशी थी, एक पल की वो खूबसूरती थी जो कि जॉन कीट्स ने देखी, वो इनके लिए मैटर करती है। ओके, कीट्स हैपन टू लिसन टू द सॉन्ग्स ऑफ अ नाइटिंगेल इन द वुड्स। और कीट्स के साथ ये हैपन हुआ कि उनने ना वुड्स के अंदर से आवाज़ आती हुई सुनी। मतलब नाइटिंगेल को सॉन्ग गाते हुए ना मतलब सुना। सही है। ही फॉलोज द साउंड ऑफ द बर्ड। तो उनने बर्ड के साउंड को फॉलो किया, मतलब उसके पीछे पीछे चलने लगे कि कहाँ से आवाज़ आ रही है। द सॉन्ग हैज़ अ मैजिकल इफेक्ट ऑन द पोइट। और जो सॉन्ग था उसका मैजिकल इफेक्ट था पोइट पर। ही कैन नॉट बट रिमेंबर द सॉन्ग एंड इट्स ब्यूटी। मतलब वो कुछ नहीं कर सकते थे, लेकिन उनको याद है कि मतलब क्या वो खूबसूरती थी उस सॉन्ग की, उस ब्यूटी की। The poem is a fine example of the negative capability of the poet, the ability to express phenomena free from the bounds of theory of knowledge or presupposed concepts and beliefs. Okay, तो मतलब अब ये जो पोइम है ना जॉन कीट्स की, ये एक फाइन एग्जाम्पल है नेगेटिव कैपेबिलिटी की। ओके, मतलब जिसमें इनको कोई एक्सपीरियंस नहीं है, कि इनके पास ना तो नॉलेज है मतलब ज़्यादा उस बारे में, ना इनका कोई कॉन्सेप्ट, मतलब ना कोई इतना कॉन्सेप्ट है, ना कोई इतने बिलीव्स हैं। लेकिन इनने खुद से ही ना मतलब एक चीज़ को सुना और उसके बारे में अपना एक बिलीव कर लिया और कॉन्सेप्शंस खुद ब खुद उनकी इनने मतलब बनाकर एक पोएम लिखी है। ओके, तो ये नेगेटिव कैपेबिलिटी में आती है। ठीक है। लाइक अ ट्रू रोमांटिक, कीट्स अटैचेस ऑल हिज इमोशंस टू द नाइटिंगेल सॉन्ग। अच्छा, जब जैसे कि जॉन कीट्स के बारे में हमने पढ़ा कि ये एक रोमांटिक पोइट है, तो इनने ट्रू रोमांटिक पोइट होने के नाते इनने अपने इमोशंस को और अपनी सारी फीलिंग्स को नाइटिंगेल के सॉन्ग के साथ जोड़ दिया। ओके, The poem lists the themes of nature, ट्रांसेंस, ब्यूटी एंड मोरालिटी। मतलब अब ये जो पोएम है ना, इसकी जो थीम्स में वो नेचर आ जाती है, ट्रांसेंस आ जाती है, ब्यूटी आ जाती है, मोरालिटी आ जाती है। द नाइटिंगेल इज़ नॉट बॉर्न फॉर डेथ। मतलब अकॉर्डिंग टू जॉन कीट्स, जो नाइटिंगेल है ना, जो बुलबुल है, ये मरने के लिए नहीं पैदा हुई। ओके, वेयर एज द पोइट मैन इज इनकेपेबल ऑफ लिविंग थ्रू लाइक द बर्ड। मतलब अब पोइट कहते हैं कि जिस तरह एक पोइट और एक आदमी जो है वो इस काबिल नहीं है कि वो किसी बर्ड की तरह जी सके। डेथ अप्रोचेज एज एन इनविटेबल क्लाइमैक्स इन द ओवरऑल स्कीम ऑफ नेचर। मतलब लेकिन जो डेथ है उसने तो आना ही आना है, वो क्लाइमैक्स की तरह आ जाएगी और ओवरऑल स्कीम ऑफ नेचर जो भी है। अब वो जो है ना, डेथ तो ने तो आ ही पकड़ना है, बंदा जो मर्जी कर ले। ओके, नेक्स्ट हमारे पास है कीट्स हार्ट एचेस। मतलब अब उनका जो दिल है ना वो ऐसे खिंचता है। एंड ही फील्स ही हैज़ अ ड्रंक hemlock or opiate and sunk into the Lethe, a mythological river of forgetfulness. Okay,
अब जॉन कीट्स जो है ना, इनका जो दिल है वो खिंचता है और ये मतलब ऐसा महसूस करते हैं कि काश के मैंने वो कुछ पिया होता ना, मतलब ये दो ड्रिंक्स के नाम है, इन दोनों में से मैंने कुछ पी होती और फिर मैं लिथी नाम के रिवर के अंदर डूब जाता, जिसको कहते हैं फॉरगेटफुलनेस का रिवर, ठीक है, माइथोलॉजिकल रिवर ऑफ फॉरगेटफुलनेस का रिवर इसको कहा जाता है, ठीक है। तो कहते काश कि मैं उसके अंदर चले जाऊँ। सच इज़ द रिजल्ट ऑफ आवर हेयरिंग द सॉन्ग ऑफ अ नाइटिंगेल, और ये इस चीज़ का रिजल्ट था कि उनने बहुत ज़्यादा सुना उसका नाइटिंगेल का सॉन्ग ना, मतलब बेहद तरीन सुनते रहे थे। नाइटिंगेल स्प्रिंग्स जॉयस बाय सिंगिंग वेलकम नोट्स टू द सीजन ऑफ लाइफ एंड ब्यूटी। जो नाइटिंगेल थे ना, नाइटिंगेल जो था या थी, वो सॉन्ग स्प्रेड कर रहे थे, मतलब क्योंकि बाहर का मौसम आ रहा था, सीज़न ऑफ लाइफ आ रहा था, सीज़न ऑफ ब्यूटी आ रहा था, तो वो उसको वेलकम कर रही थी अपने ब्यूटीफुल वेलकम नोट्स गा गा के, ठीक है। द पोइट इज़ नेदर जेलस नॉर अनईजी एट द सॉन्ग ऑफ द हैप्पी बर्ड। वो जो पोइट है वो जेलस नहीं था ना, वो अनईजी था उसके सॉन्ग सुनकर, मतलब उसके हैप्पी सॉन्ग सुनकर। The poet has forgotten his identity and is too happy in thine happiness. Okay, तो जो पोइट था ना, वो जो मतलब वो जेलस नहीं था, वो अनईजी नहीं था, लेकिन वो हद से ज़्यादा मतलब खुश हो गया था उसकी मतलब बर्ड की हैप्पीनेस में, और उसने अपनी आइडेंटिटी को भुला दिया उसके पीछे ना, तो इसलिए वो ये सब कुछ उसका दिल ऐसे खिंच रहा था और उसको कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। Okay, the bird's song is so delightful that the poet is captivated by its alluring music. Keats feels intoxicated with the song. जो उसका सॉन्ग था वो बहुत डिलाइटफुल था, कैप्टिवेटेड था, और उसका म्यूज़िक बहुत अच्छा था। कीट्स जो है वो इंटॉक्सिकेटेड फील करने लग गया उसके सॉन्ग्स के साथ। द पोइट एसिमिलेट्स द नाइटिंगेल सॉन्ग, उसने उसके नाइटिंगेल के सॉन्ग को एसिमिलेट किया एंड द रिलेटेड इंटॉक्सिकेशन टू अ ड्रॉट ऑफ विंटेज gold for a long time and could taste flora, the mythical goodness of flowers known for its dances and the associated myth। मुझे वाकई में समझ नहीं आ रही मैं क्या बोल रही हूँ। The poet assimilates the nightingale song। वाओ, ये वाला पैराग्राफ को इतना मुश्किल है, मुझे तो खुद ही इसकी समझ नहीं आ रही, मैं इसको क्या पढ़ाऊँ। आप लोग, हेलो स्टूडेंट्स, आप लोग एक काम करें, यहाँ से लेकर यहाँ तक जो पैराग्राफ है इसका स्क्रीनशॉट ले लें। अगर आपने कहीं लिखना है तो आप यहाँ से लेकर लिख सकते हैं, अदरवाइज़ मैं इसको नहीं पढ़ा सकती, सॉरी फॉर डैट वन। अभी हम चलते हैं अपनी लास्ट पैराग्राफ पर, लेकिन हम इसकी लास्ट लाइन को ज़रूर पढ़ेंगे। नो जॉय इज़ एवरलास्टिंग इन द लाइफ ऑफ मैन, व्हाट अ ब्यूटीफुल लाइन, सॉरी, मतलब कोई जॉय जो है इज़ ओवर, नो जॉय इज़ एवर लास्टिंग, कोई जॉय ऐसा नहीं है जो कि हमेशा रहे एक इंसान की ज़िंदगी में। फॉर मैन ब्यूटी इज़ नॉट फॉर एवर, एक आदमी के लिए ब्यूटी कभी भी हमेशा के लिए नहीं होती, टाइम गुजर जाता है तो वो ब्यूटी भी गुजर जाती है। न्यू लव कैन नॉट बी अट्रैक्टेड टू lustrous size beyond tomorrow because human joy fades away। ओके, वो कह रहे हैं नया प्यार और जो सब कुछ है ये एक इंसान की आंखों को अट्रैक्ट नहीं कर सकता, और ना आज ना कल, और फिर उसके बाद और ह्यूमन जॉय जो है ये फेड्स अवे हो जाता है। मुझे पता मैंने इसकी ट्रांसलेशन गलत किया है, बट आई एम सो सॉरी फॉर दैट। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, हाँ, sorry। The poet describes it as turning into a somewhat dark landscape. He cannot see what flowers at his feet. Romantic. These images add to the poem's romantic appeal of the overall mood. Okay,
तो होप सो आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर कोई भी प्रॉब्लम है कमेंट कर दें, सब्सक्राइब कर दें। बाय।